हेलो गाइस, आज हम लोग अनबॉक्स करने वाले हैं हमारा नया कीबोर्ड जो आज सुबह ही आया है। तो आज होगी गाइस अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू ऑफ दिस न्यू कीबोर्ड। तो चलो स्टार्ट करते हैं गाइस अनबॉक्सिंग। तो ये रहा गाइस हमारा नया कीबोर्ड। ये रही उसकी बॉक्स की पैकेजिंग, ये सब आप लोग को दिखा रहेगा। कीबोर्ड का नाम है गाइस कॉस्मिक बाइट का है, नियॉन मैकेनिकल, ब्लू स्विचेस है इसके अंदर, ओटेमो के गेमिंग कीबोर्ड है गाइस। ये रहे सारे स्पेसिफिकेशंस जो कभी हम लोग पढ़ते नहीं है। अगर किसी को देखना है तो वीडियो स्टॉप करके ज़रूर देख लेना। तो गाइस चलो अनबॉक्सिंग से स्टार्ट करते हैं। लेट्स गो गाइस। Why need this guys? Please, ये खुल चुका है, खुल जाना यार। और ये खुल चुका है, लेट्स गो। ये गाइस ऐसा इसका बॉक्स पैकेजिंग है। इसके अंदर हमको मिलता है कॉस्मिक बाइट का कुछ यूज़र मैन्यूअल, साथ में एक सिम, अपनी सिम जितने भी की निकालने के लिए एक कुछ तो बोलते हैं, और बाकी तो कुछ है नहीं। यू हैव द कीबोर्ड को निकालते हैं और बॉक्स में कुछ है नहीं तो फेंक देंगे इसको। लेट्स गो गाइस, इसकी भी कुछ ज़रूरत नहीं है। सो व्हाट वी हैव हियर गाइस, लेट्स गो ओपन इट अप। ओपी, ये रहा गाइस हमारा कीबोर्ड। कतई हैवी दिख रहा है, और जैसा कि आप लोग देख सकते हो गाइस कतई हैवी है। ये पूरा मेटल बिल्ड है, नीचे प्लास्टिक है इसका। एंड गाइस कतई जहर दिखने में तो लग रहा है। RGB तब तक आपको देखने गाइस, तो आगे बढ़ते गाइस। अब करते गाइस साउंड टेस्ट। आई होप कि आप लोग का आवाज़ आ रहा होगा। ओह दैट साउंड ओके गाइस, कतई है भाई। आई एम फर्स्ट टाइम यूजिंग दिस। नहीं तो मैं भाई ये ऐसे वाला यूज़ करता था जेब्रॉनिक्स का, जो 400 रुपये में आता है, मेम्ब्रेन वाला। ये देखो भाई, इस पर किए गया कब रहा है, इस पर देखो ओपी भाई, ओपी जॉर्ड और वॉट। तो गाइस ये था साउंड टेस्ट। आई होप कि आप लोग को आवाज़ आ रहा होगा। अब गाइस बढ़ते इसके अदर स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करते हैं। तो गाइस इसके अंदर फुल RGB कीबोर्ड है, तो RGB लगा के अभी थोड़ी देर में दिखाऊंगा तुम लोग को। अभी इतना दिन में इतना दिखेगा नहीं, बाकी अगर टाइम मिलता है तो मैं रात में लगाकर आप लोग को दिखा दूँगा, ठीक है। तो कनेक्ट करते हैं इसको PC से एंड लेट्स सी कैसे आपको चलता है काम। तो गाइस PC से हमने इसको कनेक्ट कर दिया है। तो यहाँ पर RGB तो ऐसे ही चालू हो चुकी है। सॉफ्टवेयर सपोर्ट की बात करें तो भाई सॉफ्टवेयर सपोर्ट इसका कुछ है नहीं, तो सीधा इसके अंदर ही कीज दी गई है। आपको अगर RGB चेंज करनी है तो आप लोग को अभी मैं अलग अलग मोड दिखाता हूँ कैसे कैसे RGB है। तो फर्स्ट है इसका ऐसा, गुड। इसके बाद ये है, और ये भी है। ये ऑफ है शायद नहीं, जो भी की प्रेस करेंगे बस वही लगेगी ऐसा। ये एक और, हम इसकी स्पीड भी चेंज कर सकते हैं गाइस। फंक्शन प्लस एरो की इसको प्रेस करके रखना है तो उसकी स्पीड बढ़ जाएगी। फंक्शन प्लस एरो, तो इसकी जो स्पीड है वो बढ़ जाएगी। इतने सारे अलग अलग मोड्स है गाइस इसके अंदर। ठीक है गाइस, इतने लाइटिंग में भी इसकी RGB दिख रही है, मतलब है अच्छी खासी डार्क है। अब तो असली मज़ा तो रात के टाइम आएगा। सबसे ज़्यादा मुझे पसंद ये वाला है। ये कुछ ज़्यादा इसलिए मज़ा आ गया गाइस, वेरी नाइस, अच्छा लगा मेरे को।
फर्स्ट टाइम आई एम यूजिंग अ मैकेनिकल कीबोर्ड। उस हिसाब से तो भाई मुझे बहुत अच्छा लगा। 1800 में कुछ लिया था मैंने, सेल चल रहा था अमेज़ोन के ऊपर, अभी तक फ़िलहाल सेल चल रहा है, तो उसमें मैंने लिया था 1800 रुपये का। तो 1800 के हिसाब से भाई अच्छा है इस गेमिंग के लिए, तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। इफ़ यू आर अ गेमर देन प्लीज़ मैकेनिकल एक बार यूज़ करके देखो अगर आपने अब तक नहीं किया है। इससे तो भाई बेहतर ही इसका आवाज़ देखो, ये देखो मज़े है। तो भाई गेमिंग टेस्ट तो हम इस पर करने से रहे, गेमिंग टेस्ट अगर करता हो तो भाई देखते हैं। तो गाइस इतना ही था इस वाले रिव्यू के अंदर। आई होप कि आप लोग को ये छोटा सा सस्ता सा इस कीबोर्ड का रिव्यू आपको पसंद आया होगा। अगर ज़रा सा ही पसंद आया तो भाई लाइक जरूर मार दो, ऐसे ही सब्सक्राइब मारो। और भाई साहब अगर आपको और कुछ फनी से अनबॉक्सिंग देखने हैं हमारी तरफ से तो भाई आप लोग चैनल को सब्सक्राइब मार के बेल को ऑल पे कर देना। तो गाइस मिलते हैं अब हमारी नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो थोड़ी देर में आएगी। तो मिलते हैं गाइस, बाय बाय, सी यू, बाय।